નમસ્કાર ધોરણ સાતના વહેલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું જે અલંકાર પબ્લિકેશન દ્વારા દિવાળી ગૃહ કાર્ય આપવામાં આવેલું છે તેમાં હિન્દી વિષયનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ તે પેલા નાનકડી વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર એક લિંક આપેલી છે આ લિંક પરથી તમે અન્ય વિષયના સોલ્યુશન પણ મેળવી શકો છો तो जो ये पहलू आप रोज़ सुबह में जागने से लेकर सोने तक कौन कौन सी गतिविधियाँ करते हैं समय के साथ लिखिए तो छः बजे मैं सुबह जल्दी उठता हूँ छः और पंद्रह पे उठने के बाद ब्रश आदि करता हूँ साढ़े छः बजे साढ़े छः से लेकर साढ़े सात तक व्यायाम करता हूँ साढ़े सात साढ़े सात बजे नाश्ता करता हूँ आठ बजे से नौ बजे तक होमवर्क करता हूँ नौ बजे में ट्यूशन जाता हूँ ग्यारह बजे में पढ़ाई के लिए अपने स्कूल जाता हूँ पाँच बजे स्कूल से वापस घर आता हूँ सात बजे तो पाँच बजे से लेके सात बजे तक खेलने जाता हूँ आठ बजे तो आठ बजे से मैं अभ्यास करके दस बजे सो जाता हूँ आप में क्या क्या खूबियाँ और क्या क्या कमियाँ है अपने परिवार के जरिए जानिए और लिखिए तो खूबियाँ बात करिए तो मुझ में कई सारी खूबियाँ हैं जैसे कि मैं रोज जल्दी उठता हूँ दूसरों की मदद करता हूँ बाहरी खाना कम खाता हूँ सबके साथ हंसी मजाक से पेश आता हूँ कमियों की बात करूँ तो मुझ में कुछ कमियाँ भी हैं जैसे कि नहाने में आलस एवं देरी करता हूँ खाना ठीक से नहीं खाता खाने की जगह अपने काम को मैं महत्व देता हूँ मोबाइल ज़्यादा चलाता हूँ अपने कपड़े उल्टे निकालता हूँ जिससे मेरी मम्मी बहुत परेशान रहती है अपनी चीज़ों को उनके ठिकाने पर नहीं रखना पूरा रूम गंदा छोड़ देता हूँ ये मेरी कमियां है जो मेरी मम्मी ने मुझे बताई थी आप अपने मम्मी से अपनी कमियाँ और खूबियाधार तो, तो, तो उधार जमा तो जमा दस्तखस तो हस्ताक्षर गोदाम तो गोदाम पेशगी तो अगाव थी फुटकर तो छुटक महसूल तो महसूल सुद तो ब्याज બીકવાલી તો વેચાણ હિસાબ તો હિસાબ કોઠી તો ઘર ખરીદદાર તો ખરીદી કરનાર ચુંગી તો ટેક્સ અથવા કર નકદ તો રોકડા તો હરાજી તો તો તેજી બહી ખાતા વહી મુનાફા તો નફો હિસ્સેદાર તો ભાગીદાર લેવાલી તો ખરીદી અને નિખ તો ચમક અથવા તેજ થશે સામાયિક મેસે ચુટકુલે પઢીએ ઓર લિયે તો પહેલો છે ટીચર બચ્ચો બતાવો સબસે સાફ શહેર કોણ સા હૈ तो पप्पू बोला रबर वाला शहर टीचर वो कौन सा तो पप्पू जहाँ हर गलती मिटा दी जाती है बीजू है डॉक्टर आपको क्या परेशानी है मरीज जब मैं बात करता हूँ तो कोई सुनता नहीं डॉक्टर अगला प्लीज त्रिजू पत्नी सुनो जी मैं कैसी लग रही हूँ तो पति कसम से बहुत अच्छे पति जुटे हाँ वो भी तुम ही सिखाई हो चौथू पप्पूमा आज स्कूल में सब मुझे जीनियस कह रहे थे तो माँ बोली वह क्यों बेटा पप्पू बोला क्योंकि मैंने सवालों के जवाब ही नहीं लिखे पांच मुंह टीचर अगर पृथ्वी गोल है तो हम नीचे क्यों नहीं गिरते तो पप्पू बोला क्योंकि भारत में ग्रेविटी फ्री है छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए जानकारी प्राप्त करके लिखना है मित्रों छत्रपति शिवाजी महाराज भारत के एक महान मराठा योद्धा थे उसका जन्म 19 फरवरी 1630 को सीवनेरी किले में हुआ था। उनके पिता का नाम वोसले और माता का नाम जीजाबाई था शिवाजी महाराज ने स्वराज्य की स्थापना की और मराठा साम्राज्य की नींव रखी वे एक न्यायप्रिय और दयालु शासक थे उन्होंने अपनी सेना को बहुत संगठित और अनु अनुशासित बनाया था शिवाजी महाराज ने अनेक किलों का निर्माण और संरक्षण किया था वे जनता के हित में शासन करते थे और सभी धर्मों का सम्मान करते थे उनका राज्य सोलह सो चिवत्तर में रायगढ़ किले में हुआ था शिवाजी महाराज हमेशा देशभक्ति साहस और स्वाभिमान के प्रति रहेंगे और हमें शिवाजी महाराज जैसे शासक मिले उसका गर्व है धरती किसान काव्य का सुंदर अक्षरों में लखवा नो धरती की स्थान तू भारत की संतान तेरी मुठियों में बंद तूफान मनुष्य तू बड़ा महान है तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को फोड़ दे तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे तू जो चाहे माटी से अमृत निचोड़ दे तू जो चाहे धरती को अंबर से जोड़ दे अमर तेरे प्राण मिला तुझको वरदान तेरी आत्मा में स्वयं भगवान है नयनों में ज्वाल तेरी गति में भूचाल तेरी छाती में छिपा महाकाल है पृथ्वी के लाल तेरा हिमगिरी सा भाल तेरी भ्रुकटी में त्रांडव का ताल है निज को तू जान जरा शक्ति पहचान तेरी वाणी में युग का आह्वान है रे धरती का धीर तू है अग्निशा वीर तू जो चाहे तो काल को भी थाम ले पापों का प्रलय रुके पशुता का शीश झुके तू जो अगर हिम्मत से काम ले गुरुशा જંગલ તો બન આનંદ તો ઉલ્લાસ નગર તો શહેર શુદ્ધ તો બ્યાજ પ્રભુ તો ભગવાન મનુષ્ય તો માનવ પાણી તો જલ બાગ તો બગીયા રાહી તો પથી तरुवर तो वृक्ष पंथी तो राही अनूठा तो अनोखा, तराना तो गीत, वर्षा तो बारिश दुनिया तो जग, तो जग, मुस्काना पत्र, अहवाल, आफत, आनंद, खुशी निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्दों लिखिए खुशी तो दुख ठंडी तो गर्मी बाहर तो अंदर सुबह तो शाम पालतू तो जंगली छोटा तो बड़ा कठिन तो सरल गुण तो अवगुण, गलत तो सही मित्र तो दुश्मन धर्म अधर्म देश विदेश प्रेम नफरत रात दिन काला गोरा अदर इधर उधर भला बुरा तवंगर तो गरीब नजदीक तो दूर हार तो जीत पढ़ी और सही शब्द लिखे राजा तो रानी शेर तो शेरनी लुटेरा तो लुटेरन ऊंट तो ऊंटनी सुनार तो सुनारन शिक्षक तो शिक्षिका अभिनेता तो अभिनेत्री ग्वाला तो ग्वालन और बंजारा तो बंजारन તો મિત્રો આ હતું હિન્દી વિષયનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત